आशारामबारी विधानसभा केन्द्रनि 3 नम्बर पुलिंग बूथ ऑफिस चालाइजाक ताबुनो फियगजा गमो अमंखा बनबाजार पंचायत ऑफिस निजे सेंटर अरब थांनाय एडीसी भोटो जों तेमन सुविधा खालामलिया तबे ताबुक म एसेम्बली इलेक्शन और जेबाबे जोर तो रुई चिनी वारियर चक सामुंग तांगी दङ चिनी और तेलेंगा चाशा तिप्रा वांसा जतन और मुगली सिमिसे करे हिंदुस्तानी रक्तंग यूनाइटेडली म विधानसभा निर्वाचन 100% जों चिनी केना एबा आरि रग्न मेचेनै अपुलिंग बुथ तिप्रामथानो जयलाभ खालामनिছে এবং চিনি ওয়ারিয়র জংনাং বেলাই বেলাই হামবাইয়া ফারু ওয়াসুর কাইবর খুব স্ট্রং ভাবে और বুথ অফিস লাইকা ফাইনাইতে 2 दिन তংক খানা 13 তে 14 বরনাং সানাই খুন পাসিনা बहादो ये मौका हाथ से जाने मत दो आको गांग बरनो सानाई मौके का पूरा फायदा उठाना चाहिए तिप्रामो थागोगई दंगो बन बाजारबो तिप्रामो थागोगनां वांसा तिप्रासा हिंदुस्तानी समस्त अंशेर मानुष जेनो आमादेर विपुल भोटे जययुक्त करे तिप्रामथार जे एबार सरकारटा होच्छे সেই সরকারের যেন আমরা অংশীদার হতে পারি তার জন্য আবেদন রাখছি। ধন্যবাদ। তিপ্রামথা লং লিভ বোবাগরা লং।